من المسلمين والمسلمات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليك وسلم حمد و صلاة کے بعد اللہ تبارک و تعالی جل شانہ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھنا چیز کو حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق کو قبول کرنے اور حق کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے آمین ارشاد باری تعالیٰ ہوا والعصر زمانے کی قسم ان الانسان لفی خسر بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے الا الذین آمنوا مگر وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور اچھے کام کیے وتواصوا بالحق اور ایک دوسرے کو حق بات کی تاکید کی وتواصوا بالصبر اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی یہ مفہوم ہے اس عظیم سورت کا جس کے بارے میں امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اگر صرف ایک اس صورت میں لوگ غور و فکر کر لیں تو ان کی نجات کے لیے یہ کافی اور امام بیہقی نے روایت کیا صحابہ اکرام علیہ الرضوان جب آپس میں ایک دوسرے سے ملتے تو جدا ہونے سے پہلے ایک صاحب یہ سورت ضرور تلاوت کرتے گویا انسان کا مقصد تخلیق زندگی کا نصب العین اس سورہ مبارکہ میں بیان ہوا اور صحابہ کرام علیہ الرضوان اسے یاد رکھا کرتے اور دوسروں کو یاد کرایا کرتے شان نزول کے بارے میں استاذی و مرشدی حضرت علامہ سید شاہ تراب الحق قادری جیلانی دامت برکاتہ القدسیہ تفسیر انوار القرآن میں لکھتے ہیں کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو ایک مشرک ان سے کہنے لگا اے ابوبکر تم تو بڑے عقل والے تھے تمہاری دانشمندی اور دانائی اس کے تو سبھی قائل ہیں لیکن تم نے یہ کیا خسارے والا کام کیا کہ چند غریبوں سے دوستی کر لی اور امیروں کو چھوڑ دیا اور بے شمار خداؤں کو چھوڑ کر ایک خدا کی عبادت پر راضی ہو گئے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا
कि मोमिन का कोई काम खसारे वाला नहीं होता। ये तुम्हारा ख्याल है कि मैंने घाटे का सौदा किया, लेकिन बात यह है कि मोमिन कभी घाटे का सौदा नहीं करता। इस पर अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानहु ने यह सूरह मुकद्दसा नाज़िल फरमाई, वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस सूरह मुबारका का तर्जुमा फरमाते हैं, वल असरी उस ज़माने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि असर जमाने को कहते हैं, असर से मुराद जमाना भी हो सकता है, आम जमाना, क्योंकि जमाने में हालात तब्दील होते हैं, तगय्युर होता है, और ये चीज़ें अक्ल वालों के लिए नसीहत का और इबरत का सामान बनती हैं, इसीलिए इससे मुराद ज़माना भी हो सकता है। और इससे मुराद बिलखसूस नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़माना मुबारक है, इसलिए कि हुजूर का ज़माना इस बात पर गवाह है कि जो सिफात खसारे से बचने के लिए इस सूरह मुबारका में बयान हुई हैं, जिन लोगों ने वो सिफात अपनाई हैं वो कामयाब हो गए, जिन्होंने उन सिफात का इनकार किया है वो नाकाम नामुराद हो गए, खसारे में रहे। हालांकि जब ये दीन आया तो वो लोग अरब की तकदीर के मालिक थे, बड़े बड़े मनसब उनके पास थे, जाहो हशमत मालो दौलत सरदारियां और कबीले लश्कर ये उनके पास थे, लेकिन जब उन्होंने इन सिफात को अपनाने से मुंह मोड़ लिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़माना अक़दस गवाह है कि वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, जिन्होंने ये सिफात अपनाई हैं वो कामयाब हुए हैं, और जिन्होंने सिफात नहीं अपनाई वो नाकाम नामुराद खसारे में रहे। इन्नल इंसान लफी खुसर। फिर एक कौल इसके बारे में मुफस्सिरीन का ये भी है कि असर चूंकि दरमियानी नमाज को कहते हैं, इसलिए इससे मुराद असर की नमाज भी हो सकती है, इसलिए हाफिज़ू अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता, अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया नमाजों की हिफाजत करो, बिलखसूस दरमियानी नमाज, और वो असर की नमाज। और एक हदीस शरीफ में ये मफहूम मौजूद है कि जिस शख्स की असर की नमाज ज़ाया हो गई, कज़ा हो गई, तो गोया उसका इतना बड़ा नुकसान हो गया कि जैसे उसके घर वाले भी हलाक हो गए, उसका सारा माल भी तबाह हो गया, इतना बड़ा नुकसान है उस नमाज को छोड़ने का। तो खसूसियत के साथ जो मुफस्सिरीन के अकबाल का ज़्यादा मेलान है वो इस तर्जमे की तरफ है जिसे आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इख्तियार फरमाया, वल असरी उस ज़माने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम। और इस पर एक करीना हम कुरान करीम से देखते हैं, और वो ये कि अल्लाह तबारक व ताला जल्ला शानहु कसम इरशाद फरमाता है उन चीज़ों की जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से निस्बत रखती है। जैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस ज़मीन पर चलते रहे, जिस शहर अकदस में आपने क़याम फरमाया, रब करीम फरमाता है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है इस शहर की। वो शहर कौन सा है? चूंकि आयत मक्के में नाजिल हुई इसलिए कसम है मक्के की, लेकिन रब ताला ने एहतिमाम ये फरमाया कि कसम उस शहर की तो है जिसमें अल्लाह का हबीब जलवा फरमा है, लेकिन वो कसम इख्तियार फरमाने का, कसम याद फरमाने का सबब यह नहीं है कि उस शहर की कोई और अजमत वाली चीज भी इसमें शामिल की जाए। मक्का अजमत वाला, उसकी अजमत का एक सबब यह है कि यहां बैतुल्लाह है, उसकी अजमत का एक सबब यह है कि वहां चाहे जमजम है, उसकी अजमत का एक सबब यह है वहां मकाम इब्राहिम है, उसकी अजमत का एक सबब यह है वहां सफा मरवा है। ये सारी चीज़ें फजीलत वाली हैं, बरकत वाली हैं, अल्लाह के निशान हैं, अल्लाह ताला की अजमत की यादगारें हैं ये सारी, लेकिन रब करीम फरमाता है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है ए हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस शहर की, इसलिए नहीं कि यहाँ पर खाने काबा है, इसलिए नहीं कि यहाँ पर चाहे जमजम है, इसलिए नहीं कि यहाँ पर मकाम इब्राहिम है, इसलिए नहीं कि यहाँ पर सफा व मरवा है,
इसलिए नहीं कि यहां ये बड़ी बरकत वाली जगह मौजूद है, इसलिए कसम है अंतहिल्लुम बिहादल बलद, क्योंकि ऐ हबीब इस शहर में तू रहता, ये जमीन तेरे कदमों को चूमती है, तेरे कदमों के बोसे लेती है। वअंतहिल्लुम बिहादल बलद, मुझे कसम इस शहर की इसलिए है कि ऐ हबीब इस शहर में तू रौनक अफरोज है, इस शहर की गलियों में तू चलता है, ये खाके पा तेरे कदमों को चूमती है, इसलिए इस शहर की कसम है। तो निस्बत हुजूर की है, अल्लाह ताला ने कसम इरशाद फरमाई। नबी करीम अलैहिस्सलाम रब ताला की बारगाह में अर्ज करते हैं और काफिरों के ईमान ना लाने का यूं शिकवा करते हैं, वकीलिही या रब्बी इन्नहा उलाई कौमुल ला युमिनून, ए रब ये कौम मेरी ईमान नहीं लाती, ये मेरी हिदायत की दावत को कबूल नहीं करते। रब ताला फरमाता है वकीलिही, ए हबीब मुझे तेरे इस कहने की कसम। सुभान अल्लाह। तो हुजूर के शहर की कसम इरशाद फरमाई, हुजूर के कौल की कसम इरशाद फरमाई। फिर आप देखिए रब्बे करीम फरमाता है लअमरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, वाकया बयान हो रहा है लूत अलैहिस्सलाम की कौम का, और जब अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने हबीब से खिताब फरमाता है, फरमाता है लअमरुका, ए हबीब मुझे तेरी जान की कसम, ए हबीब मुझे तेरी जिंदगी की कसम। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की हयात पाक का कोई लम्हा ऐसा नहीं है कि जो अजमत वाला ना हो, चूंकि सारी हयात अजमत वाली है, इसलिए रब ने हुजूर की सारी हयात की कसम इरशाद फरमाई। लअमरुका, ए हबीब कसम है मुझे तेरी उम्र की, मुझे कसम है तेरी जिंदगी की, मुझे कसम है तेरी हयात पाक की। आला हजरत फाजल बरेलवी इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह ताला ले अपने अंदाज में इसी मजमून को जब समोते हैं तो यूं अर्ज करते हैं हुजूर की बारगाह, वो खुदा ने है मर्तबा तुझको दिया, ना किसी को मिले ना किसी को मिला, वो खुदा ने है मर्तबा तुझको दिया, ना किसी को मिले ना किसी को मिला, कि कलाम मजीद ने खाई शहा तेरे शहरो कलामो बका की कसम, तेरे शहरो कलामो बका की कसम। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत है, इसलिए वल असरी कसम है उस जमाने की जो मोहम्मद मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जमाना। इन्नल इंसान लफी खुसर, बेशक आदमी जरूर नुकसान में, हर आदमी नुकसान में है, कोई आदमी नुकसान से खसारे से महफूज नहीं है। पहले तो स्टेटमेंट ये आई हर आदमी नुकसान में है, उसके बाद इरशाद फरमाया इल्ला, अब ये हर्फ इस्तिस्ना एग्जम्पशन आ रही है, किन लोगों के लिए, इल्ला लदीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात और उन्होंने अच्छे काम किए, आमाल सालिहा किए, वतवासौ बिल हक्की और एक दूसरे को हक बात की ताकीद की, वतवासौ बिस सब्र और एक दूसरे को सब्र की वसीयत की। चार शराइत, कोई शख्स हम आज ये समझते हैं कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, हमारा ईमान है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, बस ये हमारे लिए काफ़ी है, हम नमाज भी पढ़ते हैं इसलिए आमाल सालिहा भी हमें मैसर हैं, हम नेक काम करते हैं, अल्लाह की राह में खैरात करते हैं, खर्च करते हैं रब की रजा के लिए, क्या सिर्फ ये चीज़ें हमें खसारे और नुकसान से महफूज कर देती हैं? कुरान कहता है नहीं। इल्लल्लज़ीन आमनू, ये चारों सिफात होनी चाहिए, चार शराइत के बगैर कोई शख्स नुकसान से बच नहीं सकता। पहली शर्त ईमान, दूसरी आमाले सालिहा, फिर तीसरी एक दूसरे को हक बात की ताकीद करना, फिर चौथी इस राह हक में जो मुश्किलात पेश आती हैं, जो मुसीबतें और सहूबतें उठानी पड़ती हैं, वो सारी की सारी सहने के बावजूद खुद भी सब्र करना है और दूसरों को भी सब्र की ताकीद करनी। हाजी निगरामी, इन्नल इंसान लफी खुसर, बेशक आदमी जरूर नुकसान में है। क़िबले शाह साहब दावत बरकातुल कुदसिया इसकी एक तफसीर बयान फरमाते हैं कि दुनिया इंसान के लिए एक इम्तहान गाह की तरह है, और इंसान जो जिंदगी लेकर आया है वो उस मुद्दत के तरह है, उस मुद्दत की मानिंद है जो इम्तहान गाह में स्टूडेंट्स को बिठाया जाता है कि भाई यहां बैठिए और ये पर्चा ही आपने करना है।
इसका एक मुअय्यन टाइम है और उस टाइम में वो पर्चा आपने हल करके और मुब्तहिन के हवाले करना है। अगर पर्चा अच्छा करेंगे, टेस्ट अच्छा करेंगे, जवाब सही लिखेंगे, आप कामयाब हो जाएंगे। तो इंसान की मिसाल ऐसी है कि जमाने से इसका ताल्लुक है ना, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, जमाने की कसम, जमाने मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कसम, आदमी जरूर नुकसान में है। तो ये गुजरता हुआ वक्त बता रहा है कि इंसान की मिसाल ऐसी है जैसे इम्तहानगाह में वो एक इम्तहान देने के लिए आया है। और आप तसव्वुर कीजिए ऐसे तुलबा का जिन्हें इम्तहानगाह में बिठा दिया जाए, पेपर दे दिया जाए और उन्हें बता दिया जाए 3 घंटे का टाइम है, 3 घंटे में ये सवाल कर रहे हैं। अब उसके बाद वो आपस में गप्पों में मसरूफ हो जाए, खेल कूद में मशगूल हो जाए, पेपर देने से गाफिल हो जाए, उन्हें परवाह ही ना हो कि हमने कुछ लिखना भी है, किसी सवाल का सही जवाब भी देना है। और मुमतहिन बार बार ये कहे भाई अब टाइम ख़त्म होने वाला है, किसी वक्त भी पेपर ले लूँगा, और वो फिर भी लगे हुए हैं गप्पे मारने में एक दूसरे के साथ, लाभ लाभ और खेल कूद में, किसी को परवाह नहीं है कि हमने पेपर करना है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर फिर किसी वक्त भी अचानक मुमतहिन उनसे पेपर छीन ले तो जिसने अपना वक्त बर्बाद कर दिया होगा उसके खाते में तो कुछ भी नहीं होगा, वो तो यकीनी तौर पर नाकामी और नुकसान उसका मुकद्दर बन चुकी होगी। और कामयाब सिर्फ वही होगा जिसने पूरी तवज्जो के साथ अपना पेपर हल किया होगा, अपनी सारी सलाहियतों को सवालों के जवाब देने के लिए इस्तेमाल किया होगा। आज हमारी मिसाल भी दुनिया में ऐसी है कि हम दुनिया में आए हैं किसी मकसद को लेकर, उस मकसद की तरफ तो हमारी तवज्जो नहीं है और हम अपना वक्त जाया कर रहे हैं T20 टूर्नामेंट देखने के लिए, हम अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं टीवी पर चैनल पर जो फिल्में और जो ड्रामे और जो कंजर खाने मरासी खाने लग रहे हैं उनको देखने के लिए। ये हमारी दुनिया में आने का मकसद ये था कि अल्लाह ताला ने ये कीमती दौलत जो हमें जिंदगी की सूरत में अता फरमाई है वो इसलिए अता फरमाई थी कि हम ये काम करेंगे और हम इस काम में लग गए जिस काम के लिए हमें पैदा नहीं किया गया था, जिस काम के लिए हमें भेजा नहीं गया था। तो आप सोचिए फिर हमें किस काम के लिए भेजा अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानहु। रब करीम फरमाता है हल अता अलल इंसान हीन मिन अद-दहर लम यकुन शैअन मذكूरा, क्या इंसान पे वो वक्त न गुजरा जब वो कोई काबिल जिक्र चीज ही न था, उसका वजूद ही नहीं था, वो हालत अदम में था। इन्ना खलकनल इंसान, रब करीम फरमाता है हमने इसे तख्लीक किया, इंसान को हमने बनाया और बनाया और बनाने के बाद इसे सलाहियतें अता फरमा दी। फजअलनाहु समीअन बसीरा, हमने इसे सुनने की सलाहियत दी, हमने इसे देखने की सलाहियत दी। इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, हमने इसे ज़हन और अक्ल और खिरत और दिमाग की नेमत अता फरमा दी ताकि ये सोचे कि मैंने अच्छे काम करने हैं कि बुरे काम करने हैं, मैंने अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनना है या अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारनी है। इन्ना हदैनाहु सबीला, रब फरमाता हमने हिदायत अता फरमा दी। ये वो हिदायत है जिसका ताल्लुक फितरत से है। इस फितरी हिदायत का ताल्लुक आपके पढ़ने से नहीं है कि आप दारुल उलूम में गए थे, आपने सर्फ नहव पढ़ी थी, आपने दौरा हदीस किया था, आपने फिकह की किताबें पढ़ी थी, इससे उसका ताल्लुक नहीं है। आपने कुरान करीम का पूरा तर्जुमा पढ़ा या नहीं पढ़ा, नहीं, ये फितरी हिदायत है। हर वो चीज़ जो इंसान को अल्लाह ताला के करीब ले जाए, हर वो चीज़ जो इंसान के दिल में बेचैनी पैदा कर दे वो गुनाह है, जो दिल में चुभने लगे वो गुनाह है, और जो इंसान को सुकून अता कर दे, जो इंसान को रब के करीब कर दे वो नेकी है। तो हर अच्छी चीज़ को अपना ले बंदा और हर बुरी चीज़ को छोड़ दे, ये फितरी हिदायत का हिस्सा है। हर शख्स को मालूम है धोखा नहीं देना चाहिए, इसके लिए मुसलमान होना ज़रूरी नहीं है। हर शख्स को मालूम है चोरी नहीं करनी चाहिए, किसी का माल नाहक नहीं छीनना चाहिए। हर शख्स को पता है झूठ नहीं बोलना चाहिए। हर शख्स को मालूम है किसी को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए। इसके लिए तो इल्हामी हिदायत का हिस्सा है, इसका ताल्लुक किसी आसमानी किताब से नहीं है, इसका ताल्लुक सिर्फ किसी नबी की शरीयत से नहीं है। ये इल्हामी हिदायत रब ने सबको दी है। इस इल्हामी हिदायत का तकाजा बंदा फिर रसूल की अताअत करे। इस इल्हामी हिदायत का तकाजा है वो कौन है जिसने अपनी जिंदगी को कामिल मिसाल बनाकर पेश किया है कि उसकी जिंदगी का हर पहलू मशाले राह, उसकी जिंदगी का हर पहलू नूर ही नूर। वो कौन है? बंदा फिर जाए नबी के दर पर
और नबी के दर की गुलामी इख्तियार कर ले। यही वो हस्ती है जो हमें रब की मारिफत अता करती है, यही वो हस्ती है जो हमें रब की बारगाह का कुर्ब अता करती है। तो ये तो तकाजा है फितरी हिदायत का कि बंदा नबी के दामन से वाबस्ता हो जाए, ये तकाजा है फितरी हिदायत का, बंदा गुनाह के कामों को छोड़ दे और बंदा हिदायत के कामों की तरफ आ जाए। तो मैं अर्ज कर रहा था अल्लाह ताला ने मकसद तखलीक बताया। आप कहेंगे ये तो जरा घुमा फिरा कर बात हुई, इसमें इतना वाज़े नहीं है। इम्मा शाकिरा इम्मा कफूरा, कौन अल्लाह का शुक्र अदा करता है कौन नाशुक्री करता है। आइए कुरान करीम का एक और मकाम, रब करीम फरमाता है वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन और इंसान इसीलिए बनाए कि वो मेरी बंदगी करे। अब मकसद तखलीक वाज़े हो गया, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बनाया क्यों है, बंदगी के लिए बनाया। अल्लाह ताला ने हमें पैदा क्यों किया है, बंदगी के लिए पैदा किया है। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। फिर बंदे को ये समझ लेना चाहिए ना कि हमारी जिंदगी तो आई अल्लाह रसूल की अताअत के लिए। अगर हम जिंदगी को उसी वस्फ से महरूम कर देंगे, उसी जौहर से महरूम कर देंगे और हम अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारना चाहेंगे, हमने नमाज नहीं पढ़नी इसलिए कि हमारा दिल नहीं चाह रहा, हमने नमाज नहीं पढ़नी इसलिए कि नींद हमें प्यारी है, हमने नमाज नहीं पढ़नी इसलिए कि दोस्तों के साथ अभी तो गपशप का प्रोग्राम है, हमने झूठ बोलना है इसलिए कि इस वक्त हमें फायदा झूठ बोलने में था इसलिए हमने झूठ बोलना है, हमने किसी को धोखा देकर माल इसलिए लेना है कि ज्यादा माल सबको अच्छा लगता है। हाज़रीन गिरामी, ये मकसद तख्लीक से दूर होने वाले काम, ये इंसान के उसको इंसानियत के मर्तबे से गिरा देने वाले काम। इसीलिए कुरान करीम ने बड़े मुख्तसर लफ्जों में ये जामे पैगाम दिया इन्नल इंसान लफी खुसर, बेशक हर आदमी नुकसान में है, हर आदमी खसारे में है, इल्ला लज़ीना आमनू, मगर खसारे से बचने के लिए जिसने ये चार शराइत अपना ली, जिसने ये चार सिफात इख्तियार कर ली, ईमान आमाल सालिहा तवासी बिल हक और तवासी बिल सब्र, ये चार सिफात वाला बंदा ये फिर बच गया नुकसान से, ये खसारे से महफूज हो गया। हाज़रीन गिरामी, दूसरा पहलू इन्नल इंसान लफी खुसर का क़िबला शाह साहब दामत बरकातहुल आलिया लिखते हैं इमाम राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह की तफसीर कबीर के हवाले से कि इमाम राजी फरमाते हैं कि एक बुजुर्ग ने ये बात बताई, वो कहते हैं कि मैंने मुझे समझ नहीं आई ये वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर इसकी तशरीह क्या है, इसकी तफसीर मुझे समझ में नहीं आई। मैं बाजार से गुजर रहा था, मैंने एक शख्स को देखा जो बर्फ बेच रहा था और बर्फ बेचते हुए वो ये आवाज लगा रहा था उस शख्स पर रहम करो जिसका माल पिघल रहा है, उस शख्स पे मेहरबानी करो जिसका सरमाया जाया हो रहा है, जिसका सरमाया घुलता जा रहा है। जब उस शख्स ने ये बात कही तो फौरन मैंने कहा ऐ मालिक करीम, अब मुझे समझ में आया कि वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर का मतलब क्या है। ये हमारी जिंदगी ये बर्फ की मानिंद है, हर लम्हे पिघल रही है, हर लम्हे घुलती जा रही है, हर लम्हे कम होती जा रही है। और जो शख्स अपनी इस जिंदगी को कारामत बना ले, यानी इस जिंदगी के गुजरते हुए लम्हों को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में इस्तेमाल कर ले, वो शख्स तो कामयाबी के रास्ते पर चला गया। और जिसने ये काम ना किया, जिंदगी की इन अनमोल घड़ियों को बर्बाद होने दिया, बस ये वो है जो फिर इन्नल इंसान लफी खुसर का मिसदाक बन गया। बर्फ बेचने वाले की नाकामी क्या है, उसकी नाकामी ये है कि बर्फ पिघल जाए और बर्फ बिके नहीं, यानी बर्फ इस्तेमाल में नहीं आई, जिस मकसद के लिए बर्फ बनाई जाती है वो मकसद तो हल नहीं हुआ और बर्फ पिघल गई, किसी ने खरीदी नहीं, कोई लेकर नहीं गया, तो वो खुद ब खुद जाया हो गई, अब इसका नुकसान हो गया। तो बर्फ बेचने वाले को कामयाबी के लिए बड़ी कोशिश करनी है, उसे कामयाबी के लिए बड़ी मेहनत करनी है, उसे आवाजें लगानी है, लोगों को मुतवज्जे करना है और लोगों को इस बात पर उभारना है कि वो बर्फ खरीद के घर को ले जाए ताकि उसके दाम खड़े हो जाए, उसको माल पूरा मिल जाए और उसका नुकसान ना हो। लेकिन खसारे के लिए बर्फ बेचने वाले को कुछ करना नहीं है, उसे कुछ नहीं करना, बैठे रहना आराम से, ना किसी को आवाज लगा के मुतवज्जो करना है, ना किसी को रागिब करना है कि वो बर्फ खरीद के ले जाए, आराम से बैठा रहे, बर्फ खुद ब खुद पिघलती रहेगी और चंद घंटों के बाद सारी की सारी पिघल जाएगी और नुकसान उसका मुकद्दर हो जाएगा। इंसान की जिंदगी की मिसाल भी ऐसी है,
जिसने कामयाबी हासिल करनी है उसे तो बड़ी मेहनत की जरूरत है, उसे सुबह उठ के फजर भी पढ़नी है, उसे जोहर भी पढ़नी है, उसे ईशा भी पढ़नी है, उसे दिन में नेक काम भी करने हैं, उसे सच भी बोलना है, उसे हलाल कमाना है, उसे अपनी औलाद की दीनी तरबियत भी करनी है, उसे हुकूकुल इबाद भी अदा करने का ख्याल होना चाहिए, उसे हुकूकुल्लाह का ख्याल भी होना चाहिए। सारे मामलात को वो पूरी कोशिश के साथ शाम तक करेगा, फिर उसके बाद अगले दिन दोबारा ये प्रैक्टिस शुरू करेगा। तो मेहनत की जरूरत है उसे जिसने इस वक्त जैसी नेमत को इस्तेमाल किया अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के लिए। लेकिन जिसने नुकसान पाना है उसे कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बस टीवी लगा ले बैठ जाए, बस गाने लगा ले और बैठ जाए, बस वक्त बर्बाद करे, गप्पे शप्पे होती रहे और लाभ लाभ के काम होते रहे और दो चार टूर्नामेंट टी ट्वेंटी के और देख ले और उसके बाद ये बेड़ा गर्क करने वाला। इन्नल इंसान लफी खुसर का ये मिज़दाक, जिसके पास कोई काम ही नहीं है, उसके पास काम ये है कि भाई इंजॉय कैसे किया जाए, वक्त को कैसे बर्बाद किया जाए। तो जिसके पास ये सेंस नहीं है कि ये वक्त अल्लाह की नेमत है, जाहिर है कि वो बर्बादी के रास्ते पर है। तो सबसे आसान काम ये होता है जिसमें मेहनत नहीं होती, नफ्स के खिलाफ कुछ नहीं करना पड़ता। ये तो नफ्स की ख्वाहिशात हैं, ये तो नफ्स की मतलूब लज्जतें हैं जिनमें पढ़कर बंदा अपने आप को बर्बादी के रास्ते पर ले जाता है और वो इन्नल इंसान लफी खुसर का मिज़दाक हो जाता है। लेकिन अगर उसे कुछ करना है तो उसे बड़ी मेहनत करनी है। अब नफ्स चाहता है कि लेटे रहो, नमाज के लिए मस्जिद नहीं जाना, ज्यादा से ज्यादा कोई नेकी का ख्याल आएगा, घर में पढ़ लेंगे, नहीं। अब ये इन्नल इंसान लफी खुसर का उसका इम्तहान है, चलते हो मस्जिद तक के नहीं चलते, चलते हो बिस्तर को छोड़कर बाहर या नहीं चलते, जमात के साथ पढ़ते हो के अकेले पढ़ते हो, अब ये इम्तहान और आजमाइशें शुरू हो गई। इन्नल इंसान लफी खुसर, ऐसी बंदे को हराम आ रहा है बड़ी आसानी से, किसी को थोड़ा सा धोखा देके हराम मिल रहा है। अब हराम कमाना है या हलाल, हलाल के लिए मेहनत करनी है, नफा भी थोड़ा मिलता है, फिर शैतान बड़े वसवसे डालता है, भाई इस थोड़ी सी तनख्वाह में क्या बनेगा, क्यों ना ऊपर की आमदन का जरिया बनाया जाए। अब ये इंसान के लिए आजमाइश है, मेहनत करके हलाल कमाओगे और हराम के लिए थोड़ी सी कोशिश और माल बहुत सारा, और नफ्स के लिए लज्जत और रगबत, इसलिए कि मेहनत जो नहीं करनी पड़ी, किसी ना किसी तरीके से दो नंबरी के रास्ते से, दस नंबरी के रास्ते से माल आ गया। लेकिन नहीं, इन्नल इंसान लफी खुसर, आदमी नुकसान में है। या मैं एक बात और बताऊं आपको, इन्नल इंसान लफी खुसर, ये वक्त कितनी बड़ी दौलत, कितनी बड़ी कीमत। आज मुझे जरूरत हो, मैं पैसे कमाऊं तो मैं पैसों को जमा रख सकता हूं, मैं कल के लिए जमा कर लूं, मैं आज से पांच साल बाद के लिए जमा कर लूं, मैंने हज पे जाना है उसके लिए जमा कर लूं, मैंने मकान बनाना है उसके लिए जमा कर लूं, मैंने गाड़ी खरीदनी है उसके लिए जमा कर लूं, एक तरीका। और दूसरा, अगर मैं चाहूं तो किसी से मांग लूं, मैं हारून साहब से मांग लूं, भाई मुझे पैसे चाहिए, मैं रजा भाई से मांग लूं पैसे चाहिए, ये भी मेरी मदद कर सकते हैं। लेकिन क्या कोई शख्स वक्त को रोक सकता है, वक्त को जमा कर सकता है? हम वक्त जमा कर लें, आज इस वक्त को अल्लाह रसूल की इताअत के लिए इस्तेमाल नहीं करना, या कल इस वक्त को इस्तेमाल करेंगे दीन के लिए, क्या ये मुमकिन है? कोई शख्स वक्त को जमा कर ले, चलो वक्त उधार मांग ले, अब उम्र की नकदी खत्म हुई, अब हमको उधार की हाजत, किसी से मांगो वक्त, भाई दो चार घंटे हमें मिल जाएं, दो चार घंटों में हम कुछ नेकियां कर लें, हमारे पास तो वक्त थोड़ा रह गया, चलो किसी जवान से वक्त मांग लेते हैं, तेरे पास उम्र ज्यादा है, थोड़ी सी हमें मिल जाए तो हमारा ही कुछ काम बन जाए। क्या कोई वक्त जमा कर सकता है? नहीं कर सकता। क्या कोई वक्त किसी से उधार मांग सकता है? नहीं मांग सकता। ये नेमत सबको मिलती है, ये नहीं कि नहीं मिलती, और सबका अपना अपना निजाम है रब के साथ। आप इस नेमत को कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं? आइए मैं हदीस पाक सुनाऊं, निरुल आपके आका करीम गैब जानने वाले और गैब बताने वाले, अल्लाह ने उन्हें गैब का इल्म अता फरमाया, वो इरशाद फरमाते हैं, फरमाते हैं हर शख्स जब सुबह को उठता है तो वो अपना सरमाया लगाता है, और वो सरमाया लगाकर या तो नुकसान से उस सरमाए को बचा लेता है या उस सरमाए को बर्बाद कर देता है। अब इसकी शरह क़िबला शाह साहब दामत बरकातुल कुदसिया के जो है वो दरे दौलत पे हाजिरी दी जाए और उनसे पूछा जाए, वो फरमाते हैं इसका मतलब ये है कि वो सरमाया जो हर इंसान को रब ने दिया है, वो वक्त है, वो जिंदगी की घड़ियां हैं, वो साथे हैं जिनमें हम जिंदा देखते सुनते समझते और सारी सलाहियतों के साथ मौजूद हैं। ये वो अल्लाह ने हमें नेमतें दी हैं,
और इन नेमतों को हम रोजाना, अल्लाह ने रोजाना दिए सबको, गरीब को भी दिए, अमीर को भी दिए हैं, जवान को भी दिए, बूढ़े को भी दिए हैं, मर्द को भी दिए हैं, औरत को भी दिए, छोटे को भी, बच्चे को, बड़े को भी, सबको दी। और ये सारा सरमाया हर शख्स लगाता है, जाहिर है उसने लगाना ही है। अब या तो अच्छे तरीके से लगाए तो इसको नुकसान से बचा लेता है, और या फिर इसको जाया कर देता है, बर्बाद कर देता है। अब ये हर ये काम मेरा भी और आपका भी है, हम सबका है। हम इस सरमाए को अल्लाह ताला की रजा हासिल करने के लिए अगर इस्तेमाल कर लें तो हमने सरमाया जाया होने से बचा लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में सरमाए को लगा दें, हमने सरमाए को जाया होने से बचा लिया। वरना दूसरा रास्ता तो है, वो नफ्स का रास्ता, नफ्स की ख्वाहिशात की तकमील का रास्ता, जिसमें बर्बाद हो जाता है सरमाया। ये नहीं कि शाम तक बच जाए। जितना सरमाया आज आपको दिया है ना अल्लाह ताला ने, भाई आज की इन्वेस्टमेंट के लिए तुम्हारा कैपिटल ये है, और आपने शाम तक कैपिटल का सत्यानाश कर दिया, कल के लिए फिर मिलेगा। अल्लाह ताला अपने बंदे को ठुकराता नहीं है, बंदा तो जाया कर रहा है उसका दिया हुआ सरमाया। मैं आपके साथ पार्टनरशिप करूं और मैं आपको, आप मुझे आज पैसे दें, मैं वो बर्बाद कर दूं, कल दोबारा आप दें, मैं फिर बर्बाद कर दूं, कितने दिन कोई बर्दाश्त करेगा? दो दिन, चार दिन, दस दिन, उसके बाद जूते मारेगा, कहेगा बेड़ा गर्क कर दिया सारे माल का। कोई किसी शख्स को सरमाया देने पर राजी नहीं होगा। ये रहमत वाला रब है जिसके रसूल भी रहमत वाले, और वो रोजाना सरमाया दे रहा है। चलो भाई देखो आज क्या करता है ये बंदा, वो बंदा फिर वही कर रहा है, सरमाया लेता है अल्लाह से, बर्बाद कर देता है शाम तक, फिर अगले दिन रब दोबारा सरमाया दे देता है। चलो शायद आज ये कोई अच्छा काम कर लेगा, आज इस सरमाए को मेरे रास्ते में लगाएगा। नहीं, हमारे पास टाइम नहीं है, इसलिए कि हमारे पास और दुनिया के बहुत सारे गम हैं, लहव लाभ के 100 काम हैं, और जो है वो गीबतें करने, चुगलियां करने, और नजरों की बेहयाई, और कानों की जो है वो बदकारी, बहुत सारे काम हैं। इसलिए हमारे पास ये टाइम है कि हम मूवी देखें, ये टाइम है कि हम गाने सुने, ये टाइम है कि हम लहव लाभ के 100 कामों में मशगूल हों, टूर्नामेंट देखें और टूर्नामेंट खेलें। लेकिन हमारे पास नहीं काम है तो अल्लाह रसूल का टाइम नहीं। तो ये सरमाया रोज बर्बाद हो रहा है, सरमाया रोज बर्बाद हो रहा है, वो रब फिर भी देने से अभी रोक नहीं रहा, अपनी अता को नहीं रोक रहा। लेकिन कब तक? एक वक्त तो आएगा ना, अचानक मालूम होगा कि हाँ भाई, जो सरमाया देने का सिलसिला था ना, अब खत्म है, बस मोहलत खत्म हो गई। तो क्या कोई ऐसा है जिसको जब ये मालूम हो जाए कि सरमाया अब और नहीं मिलेगा, डॉक्टर जवाब दे दें भाई मरीज अब दुआ करो, इसलिए कि अब ये हमारे बस का नहीं रहा, इसलिए कि अब कैंसर ऐसा फैल गया कि इलाज मुमकिन नहीं। फिर बंदा अगर रब से कहे कि मौला थोड़ा सा वक्त मैं तुझे राजी कर लूं, क्या मिल जाएगा? मौत का फरिश्ता जब सामने आ जाए ना, फिर कुछ भी नहीं होता। फिर हदीस शरीफ मेरे आका अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदे की तौबा उस वक्त तक है जब तक के उसकी जाकनी का वक्त ना आ जाए। और जब जाकनी का वक्त आ गया, मौत का फरिश्ता उसने देख लिया, अब वो कहे कि सारा माल अल्लाह के राह में, सारा माल मस्जिद के लिए, सारा माल मदरसे के लिए, अब वो कहे कि मैं जो है गरीबों के लिए ये देता हूं, अब कोई फायदा है? मेरे आका अलैहि सल्लतु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अब क्या फायदा है? अब तो माल तेरा है ही नहीं, तू तो जा रहा है, तूने मौत को देख लिया, अब तू चला जाएगा और माल तेरे वारिसों का है, अब माल तेरे पीछे वालों का है, वो जो चाहे सो करे। आज हमारे पास अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियत, अल्लाह ताला की दी हुई जहानत और अक्ल जैसा जौहर, जिसके साथ आज हम ख्याल करें कि हमने नुकसान के रास्ते पर चलना है या फलाह के रास्ते पर। हर शख्स का अपना फलसफा है, अपनी अपनी थ्योरी है सबकी, कि हाँ भाई फलाह किसको कहते हैं, कामयाबी किसको कहते हैं, कामयाब कौन होता है? जैसे हम कहते हैं ना भाई ये बड़ा आदमी बन गया। क्या बड़ा आदमी बन गया? इसलिए कि इसका बड़ा ग्रेड है, इसने डिग्रियां ज्यादा ली हैं, इसका जो मनसब है बहुत बड़ा है, इसकी तनख्वाह बहुत ज्यादा है। या कोई बिजनेसमैन हो, इसका बिजनेस इतने शहरों में फैल गया, इतना करोड़पति हो गया, ये कामयाब जिंदगी गुजार रहा है। क्या ये कामयाब जिंदगी है? हाजिर निगरामी नहीं, ये कामयाब जिंदगी तो नहीं। ये बड़ा आदमी जिसको हम बड़ा आदमी कह रहे हैं, ये बड़ा आदमी तो नहीं। बच्चे से पूछा जाए बड़ोगे क्या बनोगे, वो बताते हैं मैं डॉक्टर बनूंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा, मैं पायलट बनूंगा, मैं फला बनूंगा, इसलिए कि उसके जहन में है ये बड़ा आदमी होता है। बड़ा आदमी वो होता है जो अल्लाह और रसूल का सच्चा गुलाम होता है। जो अल्लाह और रसूल का गुलाम नहीं है वो बड़ा आदमी नहीं है। वो तो फिर जैसे ही ये दुनिया का ताल्लुक टूटेगा तो फिर पता चल जाएगा, वरना कब्र में तो कभी ऐसा नहीं हुआ। ना किसी गैब जानने वाले रसूल ने ये बात बताई कि कब्र में फरिश्ते आए और पूछें कि हाँ भाई क्या क्वालिफिकेशन है तुम्हारी, वो कहे मैंने मास्टर्स किया है, मैंने
पीएचडी की है तो वो कहें ओहो इसकी तो इज्जत करनी चाहिए, बहुत क्वालिफाइड आदमी आया हमारे पास, इसलिए इसको आज रिलैक्सेशन देनी है, इसको अजाब अजाब की बात नहीं करनी है, इसलिए कितना मॉडरेट आदमी आया, वेल क्वालिफाइड, तो इसके लिए तो आज खुसूसी पैकेज होना चाहिए कि इतना क्वालिफाइड मुसलमान हमारे पास आ गया। ये तो कोई मयार नहीं है ना, कहीं अल्लाह के रसूल ने बता दिया होता हमें कि भाई ज्यादा से ज्यादा अंग्रेजी पढ़ लो इसलिए कि फिर तुम बहुत जबरदस्त तुम्हारे साथ कब्र में मामला होगा। फिर तो बेचारा जो पढ़ नहीं सका वो बेचारा जुल्म की चक्की में रगड़ा जाता, ऐसा तो नहीं है ना। अल्लाह ताला का अदल है, अल्लाह ताला के यहाँ से उसकी रहमतों की बहुत सारी सूरतें, उनमें एक सूरत यह है कि निज़ाम वही है 1400 साल पहले वाला, ये नहीं कि अपने आप निज़ाम बदल गया हो, कब्र में अब निज़ाम बदल गया हो, किसी बंदे के साथ ज्यादा सलूक किया जाए, ओहो इसको तो बहुत कंप्यूटर की नॉलेज है, ये तो कंप्यूटर का जनाब सॉफ्टवेयर का एक्सपर्ट है, स्पेशलिस्ट है ये, नहीं ऐसा नहीं है, वहां वही है मर रब का, रब को पहचाना था, रब की इताअत करके जिंदगी गुजारी थी, मां दीन होगा तुझे पता भी है दीन क्या होता है, दीन सीखा था, दीन पढ़ा था, दीन पर अमल किया था, मा कुंत तकूल फी हक हादर रजुल, ये जो सोहने चेहरे वाले, ये जो काली जुल्फों वाले, ये जो इतने नूरानी चेहरे वाले नजर आ रहे हैं, पहचानता भी है इनके बारे में दुनिया में क्या कहता था, इनके बारे में क्या अकीदे थे तेरे, इनके बारे में तूने कुछ सीखा, कुछ पढ़ा, कुछ जाना, या तूने भी जो लोग कहते थे वो तू कहता था, किसी ने कह दिया शिर्क है तूने कह दिया शिर्क, किसी ने कहा बिदत है तूने कहा बिदत है, तूने कहा इनकी ताजीम ऐसी हो जैसे हमारे बड़े भाई की, इससे ज्यादा इनकी इज्जत नहीं करनी चाहिए, तो तेरे अकीदे क्या थे इनके बारे में, मा कुंत तकूल, बहुत पढ़ा लिखा या बिल्कुल जाहिल, बहुत अमीरों कभी या बिल्कुल गरीब मुफलिस भीख मांगने वाला, लेकिन जब अल्लाह की बारगाह में पहुंचेगा कब्र में मामला सबके साथ एक जैसा, अल्लाह का निजाम नहीं बदलता, वहां मयार वही है, वहां मयार ये नहीं कि आज अगर हम अपनी कव्वा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया, आज हम अपने आप को अंग्रेज समझने लग जाएं, आज हम अपने आप को बहुत बड़ा आदमी समझने लग जाएं, आज मानव दौलत की कसरत हमें जमीन पर फिरौन बना दे, लेकिन कल कब्र में वही मामला है, सबकी कब्र भी उतनी है, कब्र में कफन भी वैसा ही है, सबकी कब्र में नकीरैन भी वही हैं और सवालात भी वही हैं, वही पूछेंगे पुरानी बातें, जिन बातों को आज हम पुरानी समझकर फरामोश करते जा रहे हैं, और हम नई नई जो ज्यादा चमक दमक वाली चीजें हैं हम उनके पीछे अपनी नजरों को खीरा किए हुए हैं। इकबाल ने कहा नजर को खीरा करती है चमक तहजीब हाजिर की, ये सन्नाई मगर झूठे नगों की रेजाकारी, ये झूठे नग जोड़कर तुम्हें बेवकूफ बना दिया मगरिब ने और तुम लग गए इसके पीछे, भाई ये है जिंदगी, ये है जिंदगी का मजा, और असल लाइफ की जो लज्जतें वो ये एंजॉयमेंट ये है, लेकिन ये हमने समझा है नहीं, ये सब का सब धोखा है, नजरों का फरेब है जिसमें हमें शैतान ने मुब्तला कर दिया। आज भी मयार वो है कि जो अल्लाह और रसूल के करीब आ गया वो कामयाब हो गया, जिसने अपनी जिंदगी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में लगाया वो कामयाब हो गया। इसीलिए मशहूर हदीस पाक इमाम तिर्मिजी ने रिवायत की, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया पांच चीजों से पहले गनीमत जानो, बुढ़ापे से पहले जवानी को, अल्लाह ने जवानी दी है ना, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, इस जवानी को दीन के लिए इस्तेमाल करो, इस जवानी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी के लिए, उनके मिशन के फरोग के लिए इस्तेमाल करो, इसे बर्बाद मत कर दो। गनीमत जानो कि अल्लाह ने तुम्हें सेहत और ताकत दी है, तुम्हारी जहनी सलाहियतें उरूज पर हैं, तुम्हें चीजें समझ आती हैं, ऐसा ना हो बुढ़ापे में तुम्हें समझ आना बंद हो जाए, बुढ़ापे में तुम्हें फिर जो है वो सहारा देकर उठाया जाए बिठाया जाए। आज अल्लाह ने पेशानी सलामत रखी है ना, अपनी मर्जी से झुककर नमाज पढ़ सकते हो, क़याम कर सकते हो, रुकू कर सकते हो, सजदा कर सकते हो, ऐसे लोगों को नमाज पढ़ते आपने भी मस्जिद में देखा होगा, जो बेचारे सजदा नहीं कर सकते हैं, कुर्सी में बैठ के नमाज पढ़ते हैं इसलिए कि झुक नहीं सकते हैं। तो बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमत जानो। हाजी निगरामी ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने पांच चीजों की कदर बयान फरमाई, जिनको हम आज कदर के लायक समझ नहीं रहे, समझ रहे हैं अपनी दुनिया के एतबार से, समझ रहे हैं अपने मफादात के एतबार से, लेकिन दीन के एतबार से नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिक्र के एतबार से नहीं। पांच चीजों से पहले गनीमत जानो, बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमत जानो, बीमारी से पहले सेहत को गनीमत जानो। आज अल्लाह ने सेहत अता की है, आज आदमी रोजे रख सकता है, खुदा न खास्ता ऐसा
ऐसा मर्ज लाहक हो जाए वो रोजा रखने से जाए, ऐसा मर्ज लाहक हो जाए वो नमाज पढ़ने से जाए, ऐसा मर्ज लाहक हो जाए वो अल्लाह की इबादत करने की लज्जत से चला जाए, क्या फायदा? कहा मेरा आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुढ़ापे से पहले जवानी को और बीमारी से पहले सेहत को और अमीरी से पहले फकीरी से पहले अमीरी को। आज अल्लाह ने हमें इज्जत की रोटी दी है, हमें बेहतरीन रिस्क दिया है, हम कहीं डाका डालने नहीं जाते, कहीं मांगने नहीं जाते, हम किसी के दर के गदागर नहीं हैं। अल्लाह ने हमें घर बैठे इज्जत की रोटी दी है, अल्लाह ताला ने जरिए माश अता किया है, तो ये अल्लाह की बड़ी नेमत है। आज अल्लाह की राह में इस माल को लगाएं ताकि अल्लाह ताला हमें और अता फरमाए, उसका वादा है, ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम शुक्र करोगे मैं तुम्हें और अता करूंगा और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है। आज कुरान की बात को समझें, कुरान के पैगाम को महसूस करें, ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे मैं और अता करूंगा, तो उसका दिया हुआ माल उसकी राह में देना कोई बहुत कमाल की बात नहीं है, बल्कि शायर तो कहता है जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। जो जान भी अल्लाह की राह में दे दे तो कमाल तो वो भी नहीं करता, इसलिए कि दी हुई जो उसकी थी। तो अगर कोई माल अल्लाह का दिया हुआ अल्लाह की राह में लगाए तो ये कोई कमाल की बात नहीं है, उसे फख्र करना चाहिए अपनी खुश नसीबी पर कि अल्लाह ने उसे ये तौफीक अता की कि उसने रब का दिया हुआ माल उसकी रजा के लिए लगा दिया, उसकी रजामंदी के लिए खर्च कर दिया। तो मुफलिसी से पहले अमीरी को गनीमत जानो। फिर इसी तरह मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, और फुर्सत को गनीमत जानो मशगूलियत से पहले। जो नौजवानी की उम्र होती है बिलखसूस इस उम्र में मसरूफियात वैसी नहीं होती जैसी निस्बतन जब बीवी बच्चों की जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं तो उस वक्त हुआ करती हैं। तो ये जो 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 आपको फुर्सत के लम्हात मिल रहे हैं वो फुर्सत के लम्हात ये मनहूस और मर्दूद टीवी पर बैठ के बर्बाद ना करो। ये सिर्फ T20 के टूर्नामेंट देखकर और फेसबुक पर घंटों की बकबक करके बर्बाद ना करो, इसको अल्लाह और रसूल के दीन के लिए लगाओ। मैं पूछूं किसी से, हाँ भाई नमाज के वाजिबात सुनाओ, तो जवाब नहीं होता। लेकिन ये जरूर मालूम है कि जनाब फला ने फला ओवर की फला गेंद पर यह कारनामा अंजाम दिया था, फला फुटबॉलर ने फला मैच में फला गोल किया था, ये सारी खबासत याद है। और नहीं याद है तो अल्लाह के रसूल का दीन याद नहीं। ये डूब मरने का मकाम नहीं मुसलमान के लिए कि जिस चीज को उसे पढ़ना चाहिए उसके लिए तो टाइम नहीं है, ये मौलवी लोगों का काम है। हमें समझ ही नहीं आती, इतनी मुश्किल मुश्किल हदीसें सुनाते हैं। अच्छा यहां मुश्किल है और वहां मुश्किल नहीं है, वो तो बहुत ही आसान है, सारी चीजें समझ में आती हैं और सारी बातें बंदा याद रखता है। यार ये डूब मरने की बात नहीं है, हम कलमा रसूल का पढ़ें और चीजें वो याद करें जिनका हमारी दुनिया से और आखिरत से कोई ताल्लुक नहीं। मुझे बताइए कोई आपसे दुनिया में कोई सवाल होना है कि आपने फना मैच देखा था कि नहीं देखा था, फना आपने जो है ना वो टूर्नामेंट देखा था या नहीं देखा था, ना दुनिया में कोई फायदा है। क्या कब्र में फरिश्तों ने पूछना है, हाँ भाई वो T20 वाला तुमने देखा भी था कि नहीं देखा था? नहीं, वहां कोई फिक्र ही नहीं है इस बात की, लेकिन देखेंगे जरूर वही, वक्त बर्बाद करेंगे वहीं पर। भाई क्यों बर्बाद कर रहे हो वक्त? तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मशगूलियत से पहले फुर्सत को गनीमत जानो और मौत से पहले जिंदगी को गनीमत जानो। पांचवी चीज, मौत से पहले जिंदगी को गनीमत जानो, न जाने कब फरिश्ते अजल आए और ये जिंदगी और जो हमारे सांस की ये डोरी है ये टूट जाए और जिंदगी का ताल्लुक खत्म हो जाए इस जिस्म के साथ और हमारे जिस्म को मैयत कहा जाने लगे, लाश कहा जाने लगे। आज अल्लाह ताला ने नवाजा, मैं बोल रहा हूं आप सुन रहे हैं आप देख रहे हैं महसूस कर रहे हैं, ये जिंदगी है। अल्लाह ने जो अक्ल अता फरमाई, आज हम वादा करें ना अपने रब से, मौला जो बर्बाद कर दिए लम्हात हमारी खता थी, लेकिन मौला अब जो जिंदगी है तेरी रजा के लिए तेरी खुशनूदी के लिए खर्च करेंगे। ये सांस के हर हर कीमती मोती को मौला करीम तेरे रसूल की अतात में इस्तेमाल करेंगे, रब से वादा करें। वरना आला हजरत फाजल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला ने फरमाते हैं, दिन लहव में खोना तुझे, शब सुबह तक सोना तुझे, शर्मे नबी खौफे खुदा, ये भी नहीं वो भी नहीं, ना खुदा का खौफ रहा ना नबी से शर्म रही, और बंदा लहव लाब का आदि हो गया, सुबह देर तक सोना उसको मरगूब और पसंदीदा हो गया। लेकिन हाजिन गिरामी बुखारी शरीफ में यह हदीस पाक, जरूर इसे ईमान का अपनी जो है वो याददाश्त का हिस्सा बनाइए,
मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, निअमतानी मगबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन्नास, अस्सेहतु वल फलाह। दो नेमतें ऐसी हैं जिनकी वजह से अक्सर लोग नुकसान उठाते हैं, दो नेमतों की वजह से अक्सर लोग नुकसान में हैं, और वो नेमतें हैं अस्सेहतु वल फलाह। एक ये कि अल्लाह ने सेहत दी है और अल्लाह ने फारिग वक्त भी दिया, अल्लाह ने फारिग वक्त दिया, भाई ये नेमत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी जो जरिए रोजगार की ड्यूटी है वो 8 घंटे की है, यानी उसके बाद के घंटे तो मेरे रब के लिए हैं, उसके बाद के घंटे तो मुझे दीन के लिए खर्च करने चाहिए। लेकिन अगर हम उसी रास्ते पर चल पड़े, वरना देखा हमने लोगों को, एक दुकानदार मुझे ये कहने लगे कि बस ये जिल्लत की चीज़ है, अल्लाह इससे बचा ले, यानी बहुत अच्छे दुकानदार हैं, राजा बाजार में बड़ा बिजनेस है उनका, लेकिन कहने लगे कि ये जिल्लत की ज़िंदगी है कि ना हम जो है ना किसी दिन छुट्टी कर सकते हैं, ना हम रिश्तेदारों की गमी खुशी में जा सकते हैं वगैरह वगैरह, ना हम किसी दर्स की महफिल में आ सकते हैं, बस सुबह से शाम तक यहाँ जो है ना वो जानवरों की तरह खड़ा होना होता है वगैरह वगैरह। तो बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह, हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। उसने अगर हमें कारोबार करने वाला बनाया तो हमें ये अक्ल अता फरमाई कि हम कैसे अपने जो है वो टाइम को शेड्यूल करें कि उसमें अल्लाह का वक्त भी निकालें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त भी निकालें और अपने कारोबार का वक्त भी निकालें। वरना तो आदमी तो 24 घंटे भी कमाए तो उसकी हबिश तो पूरी होती नहीं, वो तो जितना भी कमा ले उसकी ख्वाहिश तो कभी ख़त्म होती नहीं है, माल कमाने की हबिश बढ़ती जाती है। इसीलिए कुरान कहता है अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, कि तुमने कब्रों का मुंह देख लिया मगर माल की कसरत की हबिश खत्म नहीं हुई, ये कसरत की हबिश ने तुम्हें हलाक कर दिया, तुम कब्रों में पहुंच गए। तो इंसान का हाल तो ऐसा ही है। हाजिनी गिरामी, मैं अर्ज कर रहा था दो नेमतें खास, एक सेहत और एक फारिग वक्त अल्लाह के दीन के लिए लगाइए। बड़े अफसोस की बात है ना, अगर आज कोई शख्स जिसको अल्लाह ने जवानी अता फरमाई और वो तहज्जुद की नमाज में नहीं उठ सकता, क्यों नहीं उठ सकता, वो तहज्जुद पढ़ नहीं सकता, भाई क्यों नहीं पढ़ सकता, 100 नफिल पढ़े ना, बुजुर्गों के वाकयात नहीं पढ़े, सारी सारी रात क़याम फरमाते थे, बुजुर्गाने दीन की बात हो रही है, नबी की बात नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इतनी अल्लाह की इबादत फरमाते पाँव मुबारक पर वरम आ जाता। हजरत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अर्ज करती, हुजूर इतनी मुशक्कत क्यों फरमाते हैं? मेरे आका फरमाते हैं, ए आयशा, क्या मैं अपने रब का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? ये शुक्रगुजार बन रहे हैं ना, वो रब का शुक्र अदा करने के लिए इतनी मुशक्कत उठा रहे हैं। आज हम जो फराइज हैं वो अदा नहीं कर रहे, जो वाजिबात हमारे जिम्मे हैं हमारे चेहरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों से महरूम हैं। हाँ, छोटी सी खशखशी सी रखी फैशनी दाढ़ी, और हमने भी अपना दिल जरा तसल्ली दे दी दिल को, हमारी भी दाढ़ी है, इसलिए कि देखो ना हम दाढ़ी रखी तो है बस ज़रा छोटी है, तो हज़रत गिरामी ये दिल को तसल्ली तो दी जा सकती है मगर शरीयत नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को धोखा नहीं दिया जा सकता। दिल मजबूत कीजिए, आइए अल्लाह के रास्ते में, कम अज़ कम एक 24 घंटे की नेकी तो हम कर सकते हैं। 24 घंटे की एक लानत है कि हम शेव करते हैं, 24 घंटे की लानत है ना। एक बंदा सुन्नत रसूल का मुस्तकिल तारिक, एक बंदा सुन्नत रसूल को मुस्तकिल अपनाए हुए, फर्क तो है। हम सीरत अपनाने की कोशिश करें, जब तक सीरत पूरी नहीं होती सूरत तो बना लें, ये तो आसान सौदा है ना, ये तो आसान काम है कि हम सूरत सरकार जैसी बना लें, सीरत भी अल्लाह ताला बनाने की तौफीक अता फरमा दे। लेकिन असल बात यह है कि सारी जिंदगी का लम्हा, जिंदगी का हर गोशा ये अल्लाह और उसके रसूल की अतात में गुजारेंगे तो खसारे से बचेंगे। मुख्तसर करता हूँ बात को, इल्लल्लज़ीना आमनू, अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाले, हम में से कोई जो है बद मज़हब नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, हम अल्लाह तबारक व ताला की अजमत और शान को भी मानते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत और शान के भी वैसे ही खुले दिल से कायल हैं जैसे सहाबा ने हुजूर को माना, हम भी वैसे मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, हमें नाज है इस पर कि उन्होंने अल्लाह के रसूल को बेमिसल बशर माना, हम भी बेमिसल बशर मानते हैं। सहाबा ने हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से गैब जानने वाला माना, हम भी ऐसे ही मानते हैं। सहाबा ने हुजूर को हाजत रवा और मुश्किल कुशा जाना, अल्लाह की सारी नेमतों का मजहर और वसीला जाना, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ऐसा ही जानते हैं। इल्लल्लज़ीना आमनू, ईमान हमारा दुरुस्त है, वअमिलुस्सालिहात, हाँ आखिरत के ईमान की मैंने बात नहीं की इसलिए कि फिर हम फंस जाएंगे, वरना कुरान तो कहता है वस्ताइनु बिस सब्र वस्सला, और मदद तलब करो सब्र और नमाज के जरिए।
मदद तलब करो सबर और नमाज के जरिए। वइन्नहा लकबीरतुन, और ये बहुत दुश्वार काम है। इल्ला अलल खाशिईन, मगर उन लोगों पर दुश्वार नहीं है जो अल्लाह से डरते हैं। अल्लज़ीने यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, जिन्हें ये यकीन है कि हम अपने रब से मुलाकात करेंगे, अपने रब की तरफ लौट कर जाएंगे। तो जिस शख्स के लिए नमाजें पढ़ना आसान है उसका ईमान दुरुस्त है आखिरत पर, और जिस शख्स के लिए नमाजों की पाबंदी करना मुश्किल है ज़ाहिर उस शख्स का ईमान दुरुस्त नहीं है। ज़रूर कुरान, कुरान ने कहा अगर पांच वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ना और मुश्किलात पर सब्र करना ये दुश्वार है तो फिर वो बंदा आखिरत पर सही ईमान नहीं रखता। आखिरत पर सही ईमान की अलामत ये है कि उसके लिए नमाजों की पाबंदी भी मुश्किल नहीं है और उसके लिए सब्र करना भी मुश्किल नहीं है। तो हदीस शरीफ में भी आया, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है कि दो नमाजें मुनाफिकों पर बहुत भारी, एक फजर की नमाज एक ईशा की नमाज। अगर हम पर ये नमाजें भारी हैं तो हमारा ताल्लुक फिर उस तबके से होगा, और अगर हम पर ये नमाजें आसान हैं तो इसका मतलब ये कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आखिरत पर ईमान भी दुरुस्त। ये ईमान के हवाले से छोटी सी बात, हालांकि जुज़ियात में तो बहुत सारी बातें मैं अर्ज कर सकता हूँ। फिर उसके बाद वामिलुस्सालिहात, आमाल सालिहा। बाज़ोकात आमाल सालिहा की एक मिसाल मैंने आपके सामने सुन्नत रसूल दाढ़ी के हवाले से पेश की। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु यहूद के बड़े आलिम थे, तौरात के बड़े आलिम थे, और यहूद के मज़हब में हफ्ते की ताज़ीम का हुक्म तौरात में था, और जो ऊँट है उसके दूध और गोश्त से मुमानियत का हुक्म था। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ये हुज़ूर पर ईमान ले आए, सहाबी हो गए। जब सहाबी हो गए इनके साथ इनके कुछ और जो मानने वाले थे वो भी ईमान ले आए। अब इन्होंने ये सोचा कि हमारे मज़हब में हफ्ते की कोई ख़ास ऐसी ताकीद नहीं है कि उसकी हमने ताज़ीम नहीं करनी, तो अगर हफ्ते की ताज़ीम कर ली जाएगी तो तौरात पर भी अमल हो जाएगा और इस्लाम में भी हरफ नहीं आएगी। फिर हमारे मज़हब में मैंने तो आज तक ऊँटनी का दूध नहीं पिया, तो ज़ाहिर है मेरे ईमान में तो कोई फ़र्क नहीं आया। उन्होंने सोचा कि इस्लाम में कोई ऊँटनी का दूध पीना या ऊँट का गोश्त खाना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब भी नहीं है, तो अगर नहीं खाएँगे हम तो इसका मतलब ये कि तौरात पर भी अमल हो जाएगा और कुरान पर भी अमल हो जाए। उन्होंने सोचा और उन्होंने परहेज किया, किससे? एक ऊँट के जो है वो दो गोश्त और दूध से, और दूसरा हफ्ते की ताज़ीम वाले जो काम वो करते थे तौरात के हवाले से वो उन्होंने जारी रखे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर रब ताला ने कुरान नाजिल फरमा दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। अभी पूरे दाखिल नहीं हुए, अल्लाहु अकबर, भाई कोई गुनाह का काम नहीं कर रहे वो, कोई गुनाह का काम नहीं है, मगर हाँ उन्होंने अपनी समझ के मुताबिक तौरात के दो अहकाम को बाकी रखा, ये सोचकर कि इस्लाम में कौन सा इनका हुक्म है। और रब ताला ने फरमाया उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, और शैतान के कदमों पर मत चलो। शैतान के कदमों पर चलना करार दे दिया कुरान ने, जो तुम बात मान रहे हो ना पहले वाले दीन की, ये गोया तुम शैतान के कदमों पर चल रहे हो। इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। फइन ज़ललतुम मिन बादि मा जाअतकुमुल बय्यिनात, अगर तुम फिसलो बाद इसके के तुम्हारे पास वाज़े निशानियां आ गईं, फइन ज़ललतुम मिन बादि मा जाअतकुमुल बय्यिनात फअलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुल हकीम, तो जान रखो कि अल्लाह ताला जबरदस्त हिकमत वाला। हल यंज़ुरूना, अब अल्लाह का कुरान सुनिए, हल यंज़ुरूना तीसरी आयत, ये तीनों आयतें नाजिल हुई इसी वाक़े पर, हज़रत अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला के इस अमल पर। هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكه وقضي الامر, किस चीज के इंतजार में है? इस चीज के इंतजार में कि अल्लाह का अजाब आ जाए छाए हुए बादलों की सूरत में और फरिश्ते नाजिल हो जाएं अजाब देने के लिए, और وقضي الامر, और इन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो जाए, والى الله ترجع الامور, और सारे कामों का अंजाम सारे कामों का रुजू अल्लाह की तरफ। अब मुझे बताइए क्या गलती थी क्या खता थी जिस पर इतना सख्त अंदाज, जिस पर इतनी सख्त वईद आ गई अल्लाह ताला की तरफ से। सहाबी रसूल हो गए,
उनके साथ वाले सहाबा बन गए, ईमान लाने में कोई कमी नहीं छोड़ी, हुजूर के साथ इखलास में मोहब्बत में कोई कमी नहीं है, सिर्फ ख्याल ये रहा अगर हम वो वाले काम करें और साथ ही ये काम भी करें तो क्या हर्ज है। अल्लाह ताला ने कुरान उतार दिया। मुझे बताइए आज हम मुसलमान जो हुजूर का कलमा पढ़ते हैं, किसी और दीन से ताल्लुक पहले का है भी नहीं, इसके बावजूद हम ताल्लुक रखें दीने इस्लाम से और ताल्लुक रखें दीने यहूद से, ताल्लुक रखें दीने नसारा से, कुछ काम वो रखें जो यहूदी करते हैं, कुछ काम वो रखें जो ईसाई करते हैं, या हिंदुओं वाली रसूमात को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए रखें, जैसे मेहंदी वगैरह की रस्में शादी ब्याह पर मुसलमानों के घरानों में राइज हैं, तो कुरान क्या कहेगा हमारे लिए? ये कहेगा ना या अय्युहल लजीना आमनु उदखुलु फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। तो जो हम कहते हैं ना वामिलुस सालिहात, हम तो अच्छे काम करने वाले हैं, नमाज पढ़ते हैं इसलिए, हमने जकात दी थी इसलिए, हमने रोजा रखा रमजान का और अभी भी रोजा रखेंगे तो इसलिए हम अच्छे हैं, नहीं, पूरे के पूरे। कुरान ये नहीं कहता आमिलुस सालिहात का मतलब सिर्फ नमाज पढ़ना थोड़ी है, आमिलुस सालिहात का मतलब सिर्फ मस्जिद में चंदा देना थोड़ी है, आमिलुस सालिहात का मतलब सिर्फ दो नफिल तहज्जुद के पढ़ना तो जरूरी काफी नहीं है, बल्कि उदखुलू फिस्सिल्म काफा, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, शैतान के कदमों पर मत चलो, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और हरगिज ना फिसलना इसके बाद कि तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से रोशन निशानियां आ चुकी हैं, अल्लाह का कुरान आ चुका, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुकद्दसा तुम्हारे पास मौजूद है, इसके बावजूद तुम कैसे फिसल सकते हो किसी और दीन की तरफ, किसी और उम्मत की तरफ, किसी और कौम की तरफ तुम क्यों माइल हो सकते हो? फिर उसके बाद तीसरी आयत का खुलासा कि किस चीज का इंतजार कर रहे हो, गुनाहों से तौबा क्यों नहीं कर रहे, अपने जो गैर शरई रसूम और रिवाज है उन्हें क्यों नहीं छोड़ रहे, जो रास्ता अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है उसे इख्तियार करने में क्या चीज रुकावट है, अल्लाह के अज़ाब का इंतजार कर रहे हो? هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكه وقضي الامر, अज़ाब के फरिश्तों का इंतजार कर रहे हो कि अज़ाब आ जाए और आकर तुमको तबाह बर्बाद कर दे, इस चीज के इंतजार में हो? आज़ीने गिरामी, ये अल्लाह का कुरान है, मैंने आपके सामने ये आयत मुकद्दसा रख दी ताकि हम जान लें कि देखिए आज हम अपनी जिंदगी का जायजा लें, ये जिंदगी अल्लाह और रसूल की अतात वाली है या अल्लाह और रसूल से बगावत वाली। अगर हमारी जिंदगी मिक्सअप है तो इसमें कुछ चीजें हमने वहां से ली हैं, कुछ वहां से ली हैं, और हमारे जहन में कि सूदी निजाम से भी कोई बिगड़ता नहीं है इस्लाम का, और अगर सूद भी खा लेंगे तो कोई मसला नहीं है, अगर बेपर्दगी की इजाजत अपनी खवातीन को देंगे तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है, तो ये सोच लीजिए ये सारी अलामत वो है उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा के मनाफी है और खुतवात शैतान की इत्तिबा है, ये सब की सब अल्लाह से उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बगावत वाली बातें हैं और अल्लाह के अज़ाब को दावत देने के मुतरादिफ अलियाज़ु बिल्लाह ताला। फिर उसके बाद वामिल सालिहात पर मैंने मुख्तसर अर्ज किया, व तवासव बिल हक, और एक दूसरे को हक बात की ताकीद की। वसीयत किसे कहते हैं? वसीयत कहते हैं किसी काम की तरफ मुसलसल रागिब करते रहना, इसे वसीयत कहते हैं, और जो आदमी मरने से पहले आखिरी कलाम करता है उसको भी वसीयत कहते हैं। उसकी वजह यह होती है कि जब जो दूसरी तारीफ है डेफिनेशन इसकी वसीयत की कि किसी की खैर ख्वाही के जज्बे से कोई बात कहना ये वसीयत है। तो जो आदमी दुनिया से जा रहा है अब चूंकि उसका दुनिया में उसका ठहरना नहीं है, उसको दुनिया से चले जाना है, अब जो वो बात कहेगा वो निहायत इखलास वाली होगी, उसमें उसका कोई मफाद नहीं होगा, उसका कोई लालच नहीं होगा, वो जो बात कहेगा कतई तौर पर मुखातिब के फायदे की नीयत से कहेगा, इसलिए आखिरी कलाम को वसीयत कहा जाता है जो बंदा मौत से पहले करता है। तो कुरान ने यही लफ्ज दोनों जगह इस्तेमाल किया, वतवासव बिल हक वतवासव बिस सब्र, यानी हक बात की वसीयत करनी है, ऐसी खैरख्वाही के जज्बे से यह बात कहनी है कि आपके पास कोई और अपना जाती मफाद करीब भी ना हो, आप सिर्फ दूसरे के फायदे के लिए उसे बताएं कि यार इस्लाम में पूरे के पूरे आ जाओ, इसलिए कि अगर नहीं आओगे देखो कब्र अपनी अपनी है, मौत अपनी अपनी है, हर शख्स ने अपनी कब्र में जाना है और अपनी कब्र में जाके रब को जवाब देना, फिर अपने आखिरत में सब कुछ सामने आ जाएगा, फिर हमने उस वक्त पछताना है, तो आज हम फिक्र कर लें अपनी आखिरत की। ये जो जज्बा है ये तवासी
یہ وصیت والا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کر رہے ہیں، مسلسل تاکید کر رہے ہیں، بار بار یہ کہہ رہے ہیں۔ مولانا لوگوں سے اسی لیے تو لوگ پھر جو ہے وہ ڈرتے ہیں اور ان سے پریشان ہوتے ہیں، یا پچھلی دفعہ بھی بڑی سخت نصیحتیں کی تھی، اس دفعہ درس میں پھر وہ سخت نصیحتیں کر دیں، تو ان کا کام ہی کوئی نہیں اللہ کے عذاب سے ڈرانے کے علاوہ۔ بات یہ ہے کہ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کرتے رہنا، تاکید کرتے رہنا۔ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، ہاں صبر بڑا اہم عنوان ہے، یہ علیحدہ ایک مستقل عنوان ہے۔ قرآن کریم نے ہمیں یہ بتا دیا کہ جب ایک دوسرے کو حق بات کی تاکید کرو گے، مثلا بندہ یہ سمجھے کہ میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، میں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں، سچ بولتا ہوں، سارے کام میرے اچھے ہیں، میں اب دوسروں کو بھی کہہ رہا ہوں کہ بھائی جان آپ نماز پڑھا کریں، بھائی آپ سچ بولا کریں، بھائی حرام نہیں کھائیں اور جو ہے حلال کی کوشش کریں۔ اب یہ باتیں میں نے دوسروں کو بتائیں، دوسروں نے مجھے تانے دینا شروع کیے، کہ لگے بڑا مولوی آ گیا، بڑا پارسا آ گیا ہمیں نصیحت کرنے والا، ہمیں معلوم ہے کل تک تو خود یہ سارے کام کرتا تھا، آج داڑھی رکھ لی ہے، آج نمازی بنا ہے، تو آج آ کے ہمیں نصیحت کرنا شروع کر دی۔ اب یہ تانے ہیں نا، کڑوی باتیں۔ قرآن کہتا ہے یہ آزمائش کا حصہ ہے، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، ضرور تمہیں آزمائیں گے تمہارے مالوں سے اور تمہاری جانوں سے۔ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، اور ضرور تم سنو گے اذیت دینے والی باتیں، اذیت دینے والی باتیں جن لوگوں کو تم سے پہلے کتاب دی گئی، کتابیوں کی طرف سے بھی سنو گے اور مشرکین کی طرف سے بھی سنو گے، اذیت دینے والی باتیں۔ اب قرآن ہمیں کہتا ہے یہ آزمائش تو آنی آنی ہے، پھر قرآن کہتا ہے تمہارا کیا خیال ہے کہ تم نے کہا کہ ہم نے کلمہ پڑھا، ہم مسلمان ہیں، تو بس تمہیں جنت مل جانی چاہیے؟ نہیں۔ اب قرآن کا انداز دیکھیے، یہ سورہ عنکبوت کا جو آغاز ہے وہ اس آیت سے ہو رہا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا اس گمان میں ہیں لوگ، اس گھمنڈ میں ہیں کہ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ایمان لے آئے تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور آزمایا نہیں جائے گا؟ نہیں، ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ ضرور آزمائیں گے، آزمائش کے بغیر نہیں۔ ایک آدمی منافق کہہ دے میں بھی اللہ پہ ایمان رکھتا ہوں، رسول سے محبت رکھتا ہوں، اسے آزمائیں نا، ایسی جنت دے دے، اتنی سستی ہے؟ نہیں۔ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگ اس گھمنڈ میں ہیں کہ اتنی سی بات پہ انہیں چھوڑ دیا جائے کہ انہوں نے کہہ دیا ہم ایمان والے ہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو کلمہ پڑھنے والے ہیں، وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہ جائے؟ ضرور آزمایا جائے گا، چھوڑا نہیں جائے گا۔ تو حاضرین گرامی، آج اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا دین وہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ سچے مسلمان بنو، اور سچا مسلمان بننے کے لیے، بنانے کے لیے تحریک شروع کرو، دوسروں کو بناؤ۔ تم نمازی ہو، دوسروں کو نمازی بناؤ، تم سچ بولنے والے ہو، دوسروں کو سچ بولنے کی ترغیب دو، تم حیا کے علم بردار ہو، دوسروں کو حیا کی روشنی پہنچاؤ، یہ تمہارا کام ہے۔ اس لیے کہ بلغوا عنی ولو آیتن، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد پاک ہے، لوگوں تک پہنچا دو اگرچہ ایک آیت کا تمہیں علم ہے، ایک آیت کا علم ہے، دوسروں تک پہنچاؤ۔ تو آج ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت کے تعلق کو اپنے ساتھ جو ہماری ان سے وابستگی ہے اسے محسوس کرنا، جہاں کہیں کمی کوتاہی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کرنی۔ باتیں ناگوار خاطر ہو جاتی ہیں، طبیعت پر اور سماعت پر گنا گزرتی ہیں، لیکن یقین جانیے کہ جو بھی عرض کرنے کا مقصد ہے وہ اللہ و رسول کی رضا ہے۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، رب کریم فرماتا ہے جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ یقیناً فنا ہونے والا ہے، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ بس ہمیں باقی رہنے والی چیز کی فکر کرنی۔ آج ہم دنیا سے جائیں تو ہمارے ساتھ کون جائے گا؟ ہمارے دوست احباب رشتہ دار، ظاہر ہے جنازے کو تو وہی اٹھائیں گے، کندھا تو انہوں نے دینا ہے، لے جا کر میت کو قبر میں انہوں نے لٹانا ہے، پھر مٹی ڈال کے واپس آنا، پھر اس کے بعد آگے ان کا ساتھ نہیں، آگے وہ ہمارے کام کے نہیں ہیں، ان کا کام وہی رہ گیا، اور جو ہم نے جائیداد بنائی، کوٹھی، کار، بنگلہ، بینک بیلنس، کیا یہ ساتھ قبر میں جائے گا؟ بالکل بھی نہیں، یہ تو وارثوں کے قابو میں آنے والی چیز ہے، اس کا تو ہم سے کوئی تعلق ہی نہیں رہا۔ جہاں ہماری روح جسم سے گئی سب کچھ ختم، ہمارے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ تو جو رشتہ دار، احباب، دوست، جان چھڑکنے والے، وہ سارے کے سارے یہیں رہ گئے۔
और जो हमारा मेहनत से कमाया हुआ माल, जिसकी वजह से हमें हमने नमाजें बर्बाद की, जिस माल को कमाने में हमने अल्लाह और रसूल की अताअत का ख्याल नहीं किया, वो माल यहीं रह गया। अब जो चीज़ हमारे साथ जा रही है वो सिर्फ आमाल है। आमाल अच्छे हैं तो आखिरत की ज़िंदगी अच्छी, अगर वो बुरे हैं तो आखिरत की ज़िंदगी बुरी। इसलिए आज हम फिक्र करें अपनी आखिरत की। अल्लाह तबारक व ताला अपने महबूब रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सबका हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, और हम सबको अपनी और अपने महबूब रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। आमीन। वमा अलैया इल्लल बलाग।